हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू द चैनल। आज भाई बहुत दिन के बाद निकले एक मज़ेदार सी राइड के लिए। आज एक मज़ेदार सी राइड मार के आएंगे और भाई साथ में आपको रिएक्शंस भी चेक कराएंगे कि अपने GT650 में क्या रिएक्शंस आते हैं और कितने अच्छे फिलहाल क्रैकर्स निकालती है अपनी GT650। चलिए चलते हैं। और भाई इस बाइक को ले मुझे 1 साल हो गया, तो 1 साल में कई बार तो बंदे कहते हैं कि धीरे धीरे क्रैकर्स ख़त्म हो जाते हैं, बट भाई क्रैकर्स बिल्कुल भी ख़त्म नहीं होते। RRP के साथ क्रैकर्स आते ही रहते हैं और ज़्यादातर एग्जॉस्ट में क्रैकर्स नहीं आते। भाई एक भाई कह रहा था कि भाई मेरी बाइक में क्रैकर्स नहीं आते। हाँ भाई, अगर आपके पास गुरु सेवक एग्जॉस्ट हैं तो क्रैकर्स नहीं आएंगे। ये क्रैकर्स मुझे RRP में बहुत ज़्यादा अच्छे देखने को मिलते हैं। भाई आज आपको क्रैकर्स चेक कराते हैं और रिएक्शंस भी चेक कराते, साथ साथ बहुत अच्छे रिएक्शन आएंगे और बहुत अच्छी वीडियो होगी भाई। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और भाई फिलहाल मेरा मन कोड 6 ट्यून कराने का भी कर रहा। भाई आप कमेंट करके ज़रूर बताना कि कोड 6 ट्यून कराऊँ या नहीं कराऊँ, क्योंकि भाई मेरा मन तो बहुत ज़्यादा कर रहा, बट बाइक से लगाव बहुत ज़्यादा, इसलिए ये सोच रहा हूँ कि कभी इंजन को हार्म ना पहुँचे, इसलिए दिल नहीं मान रहा, बिल्कुल भी नहीं मान रहा यार। बट मन बहुत ज़्यादा है। अगर आपके कमेंट्स आएंगे भाई ज़रूर कराएंगे इसको कोड 6 ट्यून। चलिए यहाँ पे चलते हैं भाई। यहाँ से हल्का सा ट्रैफिक है, यहाँ से निकालते हैं एक बार जल्दी से जल्दी। और साथ ही साथ भाई आप रिएक्शंस भी चेक करिए, क्योंकि भाई GT में RRP लगने के बाद एक बहुत प्यारी साउंड हो गई है और बहुत ज़्यादा अच्छे रिएक्शंस आते हैं। ये देखिए भाई आप। और भाई आज ट्रैफिक भी थोड़ा ज़्यादा है क्योंकि आज सैटरडे है भाई। वीकेंड पे ट्रैफिक थोड़ा ज़्यादा होता ही है। और भाई हल्का सा खाली पैच मिलते हैं, मैं आपको क्रैकर चेक कराऊंगा, क्योंकि भाई एक हल्की सी ट्रिक लगानी पड़ती है क्रैकर्स के लिए। ऐसे नॉर्मल क्रैकर्स नहीं आते, वो भाई कोड 6 ट्यून के बाद ही आएंगे। अगर आप हल्का सा भी रैप करोगे तो भी क्रैकर्स आएंगे कोड 6 के बाद। और हाल फिलहाल हमारे सिटी में भाई पुलिस की सख्ताई भी बहुत ज़्यादा हो गई है यार, बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट हो गया पुलिस और बहुत ही ज़्यादा चालान करते हैं। पुलिस से भी बचना पड़ेगा, नहीं तो मोटा फटका लग सकता है ना भाई, वो बड़ी दिक्कत हो जाएगी। बट कोई बात नहीं भाई। ये देखिए आप कितनी पुलिस। क्या यहाँ से हमारी बाइक निकलेगी? भाई इतनी ऑटो कहाँ से आ गई आज एकदम। रोहतक भी भाई हब हो गया ऑटो का। इतनी ऑटो यार, देखना लाइन में ऑटो ही ऑटो है बिल्कुल। और भाई मेरा कई दिनों तक एक चीज पे मन नहीं टिकता, क्योंकि मुझे थोड़ा माइंड चेंज में नहीं भाई। और भाई मेरा मन एक दिन स्टेबल नहीं रहता, मुझे हल्का फुल्का चेंजमेंट चाहिए ही चाहिए भाई थोड़े बहुत दिनों में। बट भाई ये रेड रूस्टर्स की जो साउंड है ना भाई, बहुत ज़्यादा प्यारी लगती है। और जितना चलाता हूँ ना भाई, जितना बाइक को चलाता हूँ उतनी और रिफाइंड साउंड हो रही है और बहुत ही ज़्यादा प्यारी हो रही है भाई। इसको चेंज करने का मेरा बिल्कुल भी मन नहीं है। स्टार्टिंग में मैं सोच रहा था कि कोई और एग्जॉस्ट चेंज कराऊंगा, बट भाई फिलहाल मेरा RRP से शिफ्ट होने का कहीं पे भी मन नहीं कर रहा, बिल्कुल भी।
क्योंकि भाई बहुत ही प्यारी साउंड है आरआरपी की। और भाई मैं अब दिखाता हूँ आपको, ये देखिए ये क्रैकल्स आते हैं भाई। और आप गियर शिफ्ट करोगे, जैसे ये आप सेकंड गियर में है, और भाई ये भी पीछे लग गया। अब थोड़ा आराम से चलाना पड़ेगा क्योंकि आगे भी डॉग्स हैं भाई। ये तो सारे ये नहीं छोड़ेंगे भाई, ये तो सारे ही पीछे, और आगे भी रास्ता भी नहीं है। सो यहाँ से यू टर्न लेना ही बेहतर है। हेलो भाई, हेलो। आर के मोटोरोमर्स, आर के मोटोरोमर्स। ये देखिए भाई क्रैकल्स, इतने प्यारे क्रैकल्स। और अभी तो बिल्कुल जब पीक पे आ जाती है ना बाइक, बिल्कुल गर्म हो जाती है जब, तो और ही ज़्यादा प्यारे क्रैकल्स आते हैं। क्योंकि फ़िलहाल इतनी गर्म बाइक नहीं है तो थोड़े से कम आ रहे हैं। और भाई कोड 6 कराने के बाद तो बवंडर आ जाता है, बिल्कुल बवंडर। इतने क्रैकल्स और इतने प्यारे क्रैकल्स। यहाँ से अपने बाइक को पहले ही साइड में कर लेते हैं भाई, क्योंकि रास्ता देंगे जल्दी तो निकल पाएंगे, नहीं तो ऐसे ही जाम लगा रहेगा। क्या ही प्यारे रिएक्शंस आते, इतने प्यार से। और भाई ये नहीं कि इसकी साउंड ऐसे इरिटेटिंग साउंड है भाई, बहुत प्यारी लगती है। मुझे तो बहुत ज़्यादा प्यारी लगती है भाई, पर्सनली बताऊं तो। भाई आपने नोटिस किए होंगे बहुत ही ज़्यादा प्यारे और बहुत ही ज़्यादा रिएक्शंस आए। और भाई ये वीडियो यहाँ तक ही थी। और अगर आपने यहाँ तक वीडियो देख ली तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। फिर मिलेंगे किसी एक और नई जगह और एक दमदार वीडियो के साथ। तो तब तक के लिए टाटा बाय बाय एंड राइड सेफ।